उत्तर भारत और पहाड़ी क्षेत्रों में मौसम लगातार बदल रहा है। पूर्वोत्तर राज्यों में चक्रवाती परिसंचरण के कारण आंधी तूफान और बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, सिक्किम और आसाम में तेज तूफान और भारी बारिश की संभावना है। वहीं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, एनसीआर, हरियाणा और पंजाब में बादलों की आवाजाही जारी है और अगले 2 दिनों तक तेज हवाओं और हल्की बारिश की भी संभावना है। दिल्ली में हल्की बारिश के बाद तापमान 27.4 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया है, जो सामान्य से काफी अधिक है। उत्तर प्रदेश में भी कुछ जिलों में हल्की बारिश हो सकती है। राजस्थान में पश्चिमी विक्षोभ के कारण तापमान में गिरावट का अनुमान है। बिहार और झारखंड में भी बारिश का अलर्ट किया गया है, जबकि हिमाचल प्रदेश, कश्मीर और उत्तराखंड में बर्फबारी की संभावना है।